Hello students, welcome back to the English class. So my name is Pritika and today we are going to learn a new poem. Okay, we are going to start a new chapter today and this chapter is this unit 9 and in this unit we are going to learn a new poem. Okay, so the name of the poem is Granny, Granny, please comb my hair. So in this poem there is a granny. Okay, this is poem is about a grandparents, है ना. grandparents मतलब सबके होते हैं ना grandparents, दादा दादी नाना नानी, है ना, सब लोगों के पास होता है और कुछ के नहीं भी होते है ना grandparents. So let's see in this poem what it talks about or what it tells, ठीक है, about the granny. Okay. First, we will read the whole poem. Granny, granny, please comb my hair. Granny, granny, please comb my hair. You always take your time. You always take care, take such care. You put me to sit on a cushion between your knees. You rub a little coconut oil, parting gentle as a breeze. Granny, you have all the time in the world, and when you are finished, you always turn my head and say, "Now, who is a nice girl?" Let's read it once again. Granny, granny, please comb my hair. You always take your time. You always take such care. You put me to sit on a cushion between your knees. You rub a little coconut oil, parting gentle as a breeze. Granny, you have all the time in the world, and when you are finished, you always turn my head and say, "Now, who is a nice girl?" So, in this poem, this poem talks about a granny and the relationship between his grandkid. Okay, so this poem is about our grandparents and. This poem is written by, the name of the poet is Grace Nichols. Okay, Grace Nichols. The name of the poet is Grace Nichols. So, सबके पास तो नहीं होता है grandparents, पर कभी किसी किसी के पास होता है. And when we go to our grandparents' house, और सब लोग grandparents के साथ ही रहते होंगे और सब कुछ नहीं रहते हैं. And when we go to the grandparents' house, what we get? We get love, care, and we get sweets. So we get extra care, love, है ना. So इस poem में भी ऐसा है, देखते हैं क्या बोला है इस poem में, ठीक है. Let's get into the explanation. Granny, granny, please comb my hair. So, granny, granny, please comb my hair. It means कि granny, please comb my hair. Means मेरे बाल को कंघी कर. Comb means to क्या करना है, कंघी करना है ना. Comb means कंघी करना बाल को, है ना. तो hair means बाल. So you always take your time. You always take your time. You always take such care. ठीक है, आपके पास क्या होता है, हमेशा time होता है मेरे लिए. Whenever I go to you, you always have a time for me. And क्या बोल रहा है, you always take such care. आप क्या करते हैं, मेरा हमेशा ख्याल रखती हो. So क्या बोल रहा है, granny, granny, please comb my hair. क्या करो granny, please मेरा बाल को कंघी करो. And when I came to you, you always have time. When I approach you, whenever I approach you, or क्या करता है, जब भी मैं आपके पास आता हूँ कुछ काम लेकर, क्या करता है, you always have time. You always have plenty of time. आपके पास हमेशा मेरे लिए बहुत क्या होता है, time होता है जब भी मैं आपके पास आता हूँ. And you always take such care. ठीक है, क्या करता है, आप मेरा
ख्याल रखती हो। यू पुट पी टू सिट ऑन अ कुशन, ठीक है, क्या करती है वो, क्या करती है अपने उस क्या करते हैं अपने कुशन देख, ठीक है, कुशन रखकर वहां पर बैठने के लिए बोलती है। ठीक है, कुशन इज अ छोटा सा पिलो होता है ना, पिलो से छोटा उस वो वाला कुशन। बिटवीन योर नीज, क्या करते हैं बिटवीन योर नीज, क्या रखती है अपने ग्रैनी अपने जो नीज होता है घुटनों के बीच में, जो जब हम क्या करते हैं बैठने के लिए, ऐसे यू कैन सी इन द पिक्चर हियर, देखिए घुटनों के बीच में वो रख कर क्या करती है, यू रब अ लिटिल कोकोनट ऑयल पाथिंग जेंटल एज अ ब्रीज, ठीक है, वो क्या करती है कोकोनट ऑयल लगाती है। ठीक है, यू रब अ लिटिल कोकोनट ऑयल क्या लगाती है बालों में, ऐसे कोकोनट ऑयल, ठीक है, रब मीन्स लगाना, ठीक है, ऐसे रब करती है कोकोनट ऑयल पाथिंग जेंटल एज अ ब्रीज, ठीक है, ऐसा पाथ करते करके लगाती है ना तेल, जब हम बालों में तेल लगाते हैं तो ऐसा करते हैं ना पाथ करते करते अलग अलग करके, एंड इट इज जस्ट लाइक अ जेंटल ब्रीज, क्या होता है ब्रीज मीन्स हल्की हवा चलती है ना, ऐसे ही करके वो क्या करते है धीरे धीरे से पाथ करते हुए बालों में क्या करती है ऑयल लगाती है। नेक्स्ट, ग्रैनी यू हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड, व्हेन यू लेट्स सी, ग्रैनी यू हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड, ठीक है, आपके पास हमेशा टाइम होता है, ठीक है, ये बोल रही है कि आपके पास हमेशा ही क्या होता है टाइम होता है मेरे लिए, जब भी मैं आती हूँ आपके पास तो आपके पास हमेशा ही टाइम होता है ना, जब भी हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास जाकर हम कुछ भी क्वेश्चन करें कुछ भी पूछे तो वो क्या करता है अपना टाइम लगाकर, ठीक है, बहुत धीरे से आराम से, वो हड़बड़ाता नहीं है ना कभी भी, आराम से हमें क्या करता है उसका जवाब देती है ना, तो ऐसे ही यू हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड, आपके पास हमेशा क्या होता है टाइम होता है मेरे लिए, एंड व्हेन यू आर फिनिश्ड यू ऑलवेज टर्न माय हेड एंड से नाउ हु इज अ नाइस गर्ल, एंड जब आप फिनिश करते हुए वो तेल लगाकर खत्म करते हो फिनिश होता है तब क्या करते हैं, यू ऑलवेज टर्न माय हेड एंड से क्या करती है आखिर में एट द एंड, नाउ हु इज अ नाइस गर्ल, क्या बोलती है अब कौन है नाइस गर्ल के, ठीक है वो बोलती है, ठीक है, नाइस मीन अच्छा, ठीक है, अच्छा अब अच्छा बच्चा कौन है ऐसा बोल के क्या करती है बुलाती बोलती है। ठीक है, लेट्स रीड द पोएम, ग्रैनी प्लीज कॉम माय हेयर, ठीक है, ग्रैनी मेरे बाल को कंघी कर दो, एंड आप हमेशा मेरा ख्याल रखती है, एंड क्या करती है आप मेरा बहुत अच्छे से ख्याल रखती है, एंड आपके पास हमेशा क्या होते हैं टाइम होते हैं मेरे लिए, एंड आप क्या करती है कुशन लेकर वहाँ आपके घुटनों के बीच में वहाँ बैठा कर आप मेरे बालों को क्या करती है बालों में तेल लगाकर हल्की सी रब कर मसाज करती है, एंड क्या करती है वो जेंटल पार्टिंग जेंटल एज अ ब्रीज, वो धीरे धीरे क्या करती है बालों को पार्ट करते करते वो तेल लगाती है, विच इज लाइक अ जेंटल ब्रीज, ठीक है, जो हल्की हवा चलती है ऐसे ही वाला होता है। ठीक है, and granny you have all the time in the world and when you are finished you always turn my head and say now who is a nice girl, granny aapke paas hamesha bahut sara time hota hai mere liye, and kya karte hai jab aap finish ho jate hai tel laga kar jab aap finish karte hai tab aap kya bolte hai now who is a nice girl, ab kya bolte hai ab acha bachcha kaun hai aisa karke bolte hai granny। Now let's get into the summary of this poem. The poem brings out the lovely relationship between grandparents and grandkids. Okay, this poem brings out the lovely relationship between grandparents and grandkids. Okay, it shows lovely relationship जो नाना नानी दादा दादी और उसके जो ग्रैंड पेरेंट्स है ग्रैंड किड्स से
उसके बीच का जो एक रिलेशन होता है वो दिखा रहा है, ठीक है, कैसा रिलेशन होता है वो दिखा रहा है इस पोएम में. In this poem, we can see a little girl who asks her granny to comb her hair, and her granny, with all her love, makes her sit between her knees, puts oil on the head, and combs her hair. ठीक है, इसमें क्या करता है, एक छोटी सी लड़की है जो क्या करती है, अपनी नानी अपनी granny को पूछती है कि please comb my hair. ठीक है, comb my hair, comb कंघी करने के लिए बोलती है अपनी hair, and उसे क्या करती है, With all her love, ठीक है, ग्रानी क्या करती है, जब छोटी सी लड़की पूछती है अपनी ग्रानी को तेल लगाने के लिए, वो क्या करती है, अपने घुटनों के बीच में रख कर बैठा कर वो हल्की सी क्या करती है, मसाज कर देते हेयर, ठीक है, ऑयल लगाकर, तेल लगाकर क्या करती है, हेड में तेल लगाकर एंड क्या करती है, कॉम्ब्स हर हेयर, ठीक है, उसका कंघी करती है. The pure love that grandparents store for us can be seen in this poem. ठीक है, the pure love that grandparents store for us can be seen in this poem. In this poem, we can see the pure love that grandparents gives us is shown. ठीक है, ये poem में क्या दिखाया है, जो grandparents हमार प्यार करती है ना वो दिखाया है pure love. ठीक है, जैसे वो प्यार करता है वो सब इस poem में दिखाया है. ठीक है, नाउ लेट्स सी द न्यू वर्ड्स ऑफ दिस पोएम. नंबर वन इज केयर, CARE, केयर. द मीनिंग ऑफ केयर इज प्रोटेक्शन. केयर मीनिंग ऑफ द मीनिंग ऑफ केयर इज प्रोटेक्शन. ठीक है, क्या है, ख्याल रखना, इट मीन्स ख्याल रखना केयर. सेकेंड इज क्वेश्चन, इट इज अ पिलो, है ना, सबने देखा है पिलो, इट्स अ पिलो. नीज, KNEES, नीज मीन्स द जॉइंट बिटवीन द थाई एंड द लोअर लेग इन ह्यूमन. ठीक है, THI जो थाई एंड द लोअर लेग इन द ह्यूमन. ठीक है, नीज मीन्स घुटना. ठीक है, घुटनो. And next is gentle, GENTLE, gentle means tender. ठीक है, gentle means tender, बहुत प्यार से. ठीक है, बहुत प्यार से, tender. Breeze means a gentle wind. Breeze, BREEZE, breeze means a gentle wind. ठीक है, जो हल्की हवा होती है उसे कहते हैं breeze. Now this next word is world, WORLD. World, WORLD, world means dunya, hai na, world means dunya. Nice means pleasant, PLEASANT, pleasant means acha. GRANN my granny means kuch se kehte hai granny, elderly women or the nana nani, nani dadi ko kehte hai granny, hai na, apne father mother ka jo parents hota hai ise kehte hai. And always means all the time, every time means hamesha, always. Parting, division or separation, division or separation. ठीक है, वो divide करते हैं ना, जब तेल लगाती है तो half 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 करके तेल लगाते हैं ना, जैसे सिर पर बालों पर, वैसे ही parting. ठीक है, half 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 separation, divide करके हुए. Let's say it once again. Number one is care, care means protection. Number second is cushion, pillow. Knees, KNEES, knees means ghutna. Okay, the joint between the thigh and the lower leg in human. Gentle, tender. Okay, tender means bahut pyar se. Okay, and breeze, a gentle wind means halki hawa. And the second is world, world means dunya, earth. Nice, pleasant, PLEASANT, pleasant. Nice means acha, ठीक है. And the granny, the elderly women, GRANNY, granny, elderly women, always, ALWSY is always, all the time, every time. Always, all the time and every time. Hamesha it means. And parting means division or separation. Division or separation. So, in this poem, we have what
What is the poem is about? The poem is about a relationship between a granny and a grandkid. Okay, grandparents, between the grandparents and the grandkids, and how the granny shows the love to his grandkids is shown in this poem. Okay, the love relationship is shown in this poem. How the little girl, there is a little girl in this poem, how we ask her granny to comb her hair, and when he asks her granny to comb her hair, granny always have a plenty of time for her. Whenever we approaches to the granny, she always have time for us. And क्या करती है उसके बाद, वो अपनी ग्रानी के पास जाती है, वो लड़की छोटी सी लड़की, एंड जाकर ग्रानी को क्या बोलती है, टू कॉम माय हेयर, अपने बालों को कंघी करने के लिए बोलती है. एंड एट द सेम टाइम वो क्या करती है, जब वो बोलती है तो ग्रानी ऑलवेज सेज दैट शी हैज ऑलवेज टाइम फॉर हर, शी नेवर डिनाइज, है ना, वो कभी मना नहीं करता है. जब भी हम उनके पास जाते हैं तो वो कभी डिनाई नहीं करते है, मना नहीं करते है, वो ऑलवेज, शी ऑलवेज हैव टाइम फॉर अस. एंड वो क्या करती है, वो बहुत प्यार करती है ना, केयर करती है, ख्याल रखती है हमारा. एंड उसके बाद वो कंघी करने के लिए उसके जो घुटने के बीच में जो होता है जगह, उसके नीचे रखकर, घुटने के बीच में रखकर क्या करती है, हमें रखती है. और उसके बाद क्या करती है, सिर में, बालों में तेल लगाकर अच्छे से कंघी करती है ना, वो कंघी करती है. एंड वो जब वो कंघी करती है, ऐसा लगता है कि पार्ट, जब वो हाफ हाफ करके जब वो तेल लगाती है, जैसे लगती है कि ऐसा जेंटल ब्रीज, जैसे कि हल्की हवा चल रही है, ऐसा ही फीलिंग्स आता है, ठीक है, ऐसा ही एहसास होता है. एंड उसके बाद क्या करती है, जब वो फिनिश हो जाता है वो सब करके, लास्ट में एट द एंड क्या करती है, ग्रानी बोलती है कि सबसे अच्छे बच्चा कौन है, ऐसा करके पूछती है एट द एंड. Okay, so that's it for this poem. I hope you all understood the poem, hai na? Hope you have understood the poem. So that's all for this poem. Thank you.